अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह के हुस्न में होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है। अगर आप अपनी वीडियो को नेक्स्ट लेवल बनाना चाहते हैं, अगर आप अपनी वीडियो को एक एंगेजिंग वीडियो में तब्दील करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा कि आप किस तरह से अपनी वीडियो के अंदर साउंड इफ़ेक्ट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही आपका टेक्स्ट लिखा जाएगा, साथ ही कोई साउंड क्लिक का या कुछ वॉश इस तरह से कुछ भी जो है किसी भी तरह का अपनी मर्ज़ी का साउंड इफ़ेक्ट उसमें यूज़ कर सकते हैं। लेकिन बहुत से लोगों को इस फीचर का पता नहीं होता कि ये साउंड किस तरह से इस्तेमाल करना है। बहुत से लोग इसको कहीं से भी डाउनलोड कर लेते हैं तो उनको कॉपीराइट का भी इशू होता है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपने किस तरह से इसके साउंड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो फ्री के अंदर यूज़ करने हैं और इसमें कोई कॉपीराइट का इशू नहीं है। बिल्कुल जो है 100% आप यूनिक तरीके से इसको इस्तेमाल करेंगे और ना कोई आपको कॉपीराइट आएगा और ना ही आपको कॉपीराइट स्ट्राइक आएगी। तो चलें मोबाइल स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सिखा देता हूँ कि आपने किस तरह से साउंड इफेक्ट्स अपने मोबाइल का यूज़ करते हुए कैपकट से अपनी वीडियो के अंदर उसको डालना है। और जैसे ही ये लगाएंगे आपकी वीडियो जो है वो इंगेजिंग वीडियो के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। उसकी जो देखने के लिए लोग उस पर क्लिक करेंगे जब, तो आपकी वीडियो एक अच्छा उनको लगेगी, एक अच्छा लुक देगी आपकी वीडियो। तो उससे जो है आपकी वीडियो की जो क्लिक थ्रू रेट है, जो इंप्रेशन है वो बढ़ेंगे और आपकी वीडियो जो है वो वायरल होने के चांसेस उसके ज़्यादा हो जाएंगे। तो चलें मोबाइल स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और स्टेप बाय स्टेप सीख लेते हैं कि किस तरह हमें जो है साउंड इफेक्ट्स अपनी वीडियो के अंदर यूज़ करने हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और चैनल को आपने से सब्सक्राइब करें मज़ीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव और ऑनलाइन वीडियो देखने के लिए। चलें मोबाइल स्क्रीन के ऊपर चलते हैं। जी तो फ्रेंड्स, मैं आ चुका हूँ मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। आपने कैपकट एप्लीकेशन को अपने मोबाइल के अंदर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर से आपने ऑफिशियल कैपकट को जो है डाउनलोड इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कैपकट जैसे ही आप ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। आपने इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपने गैलरी से एक वीडियो जो है उसको चूज़ कर लेना है। ये सैंपल के लिए मैंने अपनी वीडियो ले ली है। उसके बाद जब मैं इसको प्ले करूँगा तो यहाँ पे जो कुछ अगर मैं कुछ टाइप करूँगा तो उसके साथ ही मैं साउंड इफेक्ट आपको ऐड करके दिखाता हूँ। मैं इसको प्ले करता हूँ। अब यहाँ पे अर्न का लफ्ज़ मैंने जो बोला है, अब यहाँ पे मैं टेक्स्ट में चला जाऊँगा और यहाँ पे ऐड टेक्स्ट है। उसके बाद जो है यहाँ पे मैं अर्न लिख दूँगा। अर्न लिखने के बाद इसका स्टाइल वगैरह कुछ भी मैं चेंज करूँगा। ये एग्जांपल के लिए आपको दिखा रहा हूँ। जस्ट मैंने यहाँ पे मेरा मकसद है कि आपको साउंड इफेक्ट मैंने समझानी है। यहाँ पे अर्न लिखा मैंने, जैसे ही अर्न का लफ्ज़ ये जो आया है इसके साथ आप एनिमेशन भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये वो फुल कोर्स हम इसके ऊपर बनाएंगे वीडियो एडिटिंग का, कि आपने कैपकट से किस तरह एक प्रोफेशनल वीडियो एडिट करनी है। वो फुल कोर्स नेक्स्ट वीडियो में हम बनाएंगे। तो अभी हम जो है साउंड इफेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे अर्न आ रहा है इसके ऊपर। अब बाद इसको मैं बैक करता हूँ यहाँ से। यहाँ पे ऑडियो का आपको ऑप्शन मिल जाएगा दूसरे नंबर के ऊपर, एडिट के साथ ही ऑडियो का ऑप्शन। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे साउंड एफेक्ट्स का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। साउंड एफेक्ट्स आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही अब यहाँ पे सर्च करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे सर्च का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपने अगर क्लिक का लगाना है तो आप यहाँ पे क्लिक बटन या क्लिक शटर कुछ भी यहाँ पे इंटर करेंगे। जब आप क्लिक शटर या क्लिक बटन या माउस क्लिक कुछ भी लिखेंगे तो इस तरह से काफ़ी सारे इफ़ेक्ट्स आ जाएंगे। अब जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा ये डाउनलोड हमारे सामने हो जाएगा हमारे पास इसका इस तरह से। तो इसको ऐड करना है तो यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरह ये जो है अर्न कर सकते हैं। अर्न के साथ ही ये क्लिक का कैप्चर का ऑप्शन आया था। अब इसको अगर हम कोई और इसमें ऐड करना चाहें तो फिर वही यहाँ पे ऑडियो का ऑप्शन है, यहाँ पे ऑडियो का ऑप्शन है दूसरे नंबर। इसके ऊपर क्लिक करना है। साउंड इफेक्ट्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ये माउस सिंगल क्लिक है या स्विच है, कुछ भी यहाँ पे देखें इस तरह से क्लिक, ये कुछ भी आप यहाँ पे जो भी यहाँ पे सर्च आउट करना चाहें क्लिक, ये क्लिक का है, ये माउस क्लिक का है। इस तरह से मैं इसको ऐड कर देता हूँ यहाँ पे। फिर आप देखें जो है अर्न कर सकते हैं और अर्न के साथ जो क्लिक का है वो भी साउंड ऐड होगा। तो यहाँ से आप अपनी मर्जी का कोई भी साउंड है वो सर्च आउट कर सकते हैं इफेक्ट, और उसको अपने टेक्स्ट के साथ जो आपके टेक्स्ट के साथ मैच करता हो उसको आप लगा सकते हैं और आपकी वीडियो जो है वो इंगेजिंग बन जाएगी। तो उम्मीद है आपको ये प्रोसेस समझ आ गया होगा किस तरह हमें साउंड इफेक्ट ऐड करने हैं। नेक्स्ट हम इंशाल्लाह किसी वीडियो के अंदर एक फुल कोर्स के ऊपर बनाएंगे किस तरह आपने अपनी वीडियो को प्रोफेशनल एडिट करना है मोबाइल से। तो मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।